ये ट्रैक्टरों पे करता हूँ राज और मैं हूँ निशु भाई की जान स्वराज। बाप तो बाप रहेगा, बाप तो बाप रहेगा। और मैं हूँ सिद्धू मूसेवाला के ऐसा ट्रैक्टर। आजा तो फिर मुकाबला कर ही लेते हैं। करता कौन है आजा। अच्छा तो मैं हूँ निशु भाई की जान स्वराज और मैं हूँ सिद्धू मूसेवाला के ऐसा ट्रैक्टर। मेरी कंपनी है इंडिया की और मेरे भी कंपनी है इंडिया की। तो जितने भी लोग निशु भाई को पसंद करते हो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दो, कमेंट करके हैशटैग निशु भाई लिखो। और जो भी सिद्धू मूसेवाला को पसंद करते हो वो भी वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दो, कमेंट करके हैशटैग सिद्धू मूसेवाला लिखो। अच्छा तो मेरे इंजन है 3308 सीसी का जो 50 एचपी का पावर देता है और मेरे इंजन है 29 से 45 सीसी का जो 49 एचपी का पावर देता है। मेरा टॉप स्पीड 30 से 31 किलोमीटर पर आवर और मेरा टॉप स्पीड 32 किलोमीटर पर आवर। अच्छा तो मेरा प्राइस है 8 से 9 लाख रुपए और मेरा प्राइस तुमसे कम है, मेरा प्राइस है 7 से 8 लाख रुपए। तो गाइस जितने भी लोग निशु भाई को पसंद करते हो कमेंट जाकर दिल वाला में जो सिद्धू मूसेवाला को पसंद करते हो फायर वाला में